ये लड़की ट्रेन में सफर कर रही है। ट्रेन में टिक टिक की आवाज़ सुनाई देने लगती है। लड़की परेशान हो जाती है और ट्रेन में ढूंढने की कोशिश करती है ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। तभी लड़की को ट्रेन की सीट के नीचे से एक काला बैग मिलता है। बैग के अंदर एक टाइम बम होता है जिसको फटने में कुछ ही सेकंड बाकी थे। ये देखकर पैसेंजर घबरा जाते हैं। ट्रेन के कर्मचारी सबको शांत रहने को बोलते हैं। तभी यह लड़की ट्रेन की खिड़की का एक कांच तोड़ देती है और उस बैग को ट्रेन की खिड़की से बाहर फेंक देती है। फिर एक धमाका होता है और सब लोग बच जाते हैं, पर लड़की को थोड़ी चोट लगती है। फिर